अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज जिस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ मैं, वो है हैंड वॉच स्वेस्टन की, जो मैंने ऑर्डर की थी और वेरी नेक्स्ट डे ही ये ऑर्डर रिसीव हो गया। ऑनलाइन ऑर्डर हुई थी ये, तो इसे चेक करते हैं किस तरह की है ये। इसका बॉक्स ये बॉक्सेस का इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका पूरा जो है वो दिया हुआ है, नंबर वगैरह। ऑर्डर आईडी इसकी 14333 है और इस वॉच का नाम ज़ाज़ला करके है, ZAZLAI ज़ाज़ला। इस तरह की वॉच है, इसकी बुकलेट वगैरह कुछ दी हुई है। एंड ये है वॉच। इसके क्रिस्टल की तरह इसका जो है वो डायल है और ये कवर हुई हुई है, टेप लगा है। 2899 रुपीज़ की इसकी प्राइस है, कॉस्ट है। और ये डिस्काउंट पर थी तो मैंने ऑर्डर दिया था। इसके काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन भी है, ऑनलाइन आप देख सकते हैं। अभी मुझे पहनना मुश्किल है। इस तरह का लुक है, देख सकते हैं। ये रोज़ गोल्डन इसकी साइड्स हैं और ये ब्लैक कलर की। अभी टेप इसकी निकली नहीं है और इसकी डायल जो है उस पर भी एक शीट लगी हुई है, टेप लगी हुई है। तो आप ये देख लें, काफ़ी अच्छी इसके साथ बॉक्स भी है और इसकी पैकिंग भी काफ़ी अच्छी थी। You can see. आई होप आपको ये अच्छी लगेगी और इफ़ यू वांट टू ऑर्डर यू कैन कम्फर्ट